जब पहले दिन आया ना, बिल्कुल छोटा सा था। पर देखो कितना स्मार्ट है, हाई फाई भी आता है इसको। अपने बड़े भाई से तो ऐसे मिलता है जैसे पुरानी दोस्ती हो। और ये उसका फेवरेट गेम है। बस अब तो यही है मेरा बेस्ट फ्रेंड। नमस्कार दोस्तों, ऐसी और प्यारी डॉग वीडियोस देखने के लिए लब्रा किंग राहुल चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना।